जमी के बालों में खाक देखो, उजड़ गया सब ये राख देखो, बिखर गया है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस टाइम मैं मोटरवे पे मौजूद हूँ और ये जो हाल है ये रावी का हाल है। कुछ अर्सा पहले जब मैं गुजरा था तो ये बिल्कुल सूखा हुआ था और आज जहाँ जहाँ नज़र जा रही है वहाँ वहाँ पानी का ही बहाव नज़र आ रहा है। अल्लाह खैर करे जी, अब तो काफ़ी कम हो चुका है पानी। ये 3 दिन पहले तो बहुत ज़्यादा इसकी हालत ख़राब थी, अब तो अल्लाह का शुक्र है काफ़ी लेवल पे आ गया है ये।